वालेकुम गाइस। आज मैं अपनी दराज से ऑर्डर अनबॉक्स करूँगा, तो आए अनबॉक्स करते हैं। ये हमने दो दराज से वाटर बॉटल ऑर्डर करेंगे, टेम्परेचर वाटर कूल। ये देखिए, अब हम उनको अनबॉक्स करते हैं। तो सबसे पहले ये ब्लैक और फिर ये ब्लू। ये देखिए टेम्परेचर भी आता है। ये मेरे भाई साइन किए और ये मेरी है। मैंने इनको अंदर से खोल के, ये देखें, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये देखिए, अब हम आपको हसन अली का सेकंड सरप्राइज शो करते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। बाकी आपसे कल मिलेंगे। और आज है हमारी फुल पार्टी।